हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। मैं मिंदा इलेक्ट्रॉनिक यूट्यूब चैनल की ओर से तो आज की जो वीडियो है हुज्जा कंपनी के SPA 5000M मॉडल के ऊपर है। तो ये वाला एम्पलीफायर हमारे पास रिपेयरिंग होने के लिए आया हुआ है। तो अभी आप देख सकते हैं अभी इस एम्पलीफायर की क्या कंडीशन है। तो ये आप देख सकते हैं अभी इस एम्पलीफायर की कंडीशन के बारे में। तो काफ़ी पुराना मॉडल है ये, पहले भी एक दो बार रिपेयर हुआ है। तो हमने क्या किया, अभी इसके स्पीकर कनेक्ट कर दिया 8 ओम के ऊपर और इसमें इनपुट सिग्नल दे दिया है। तो अभी क्या करते हैं, अभी इसको करते हैं एक बार ऑन। तो ये हमारा एम्पलीफायर तो ऑन तो हो रहा है, बढ़िया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आप देख सकते हैं इस एम्पलीफायर को। तो छोड़ते हैं इसको सिग्नल एक बार। पहले बेस ट्रेबल की जो सेटिंग है वो जीरो कर लेते हैं और इसकी जो हमने सेटिंग की है बॉक्स के ऊपर की हुई है। आवाज तो आ रही है पर इतनी साफ नहीं आ रही। आप देख सकते हैं, दोबारा एक बार आपको चला के दिखाता हूँ। कोई अच्छी आवाज नहीं आ रही, तो ये वाली दिक्कत है। तो दिखाते हैं एक बार आपको, मैं ऊपर से कैप उतार के दिखा देता हूँ। तो ये हमने इसका कैप जो उतार लिया अभी। तो अगर फिजिकली देखा जाए तो ये एम्पलीफायर पहले भी एक दो बार रिपेयर हो चुका है। कोई इतनी ज़्यादा कोई जला जुला नहीं है कहीं से भी। तो जो पहले भी किसी ने रिपेयरिंग किया वो बहुत ही गलत तरीके से किया हुआ है। ये आप देख सकते हैं कैसे इसकी शोल्डरिंग की है, कैसे वायर नंगी छोड़ रखी है दोनों ब्रिज की। तो आप चेक कर सकते हैं एक बार अच्छे से। ये आप देख सकते हैं कितने गंदे तरीके से इसको रिपेयर किया गया है। तो ऐसे ही लोकल मैकेनिकों की वजह से ही हमारे एम्पलीफायर ज़्यादा तौर पे ख़राब होते हैं। तो अगर आपको रिपेयरिंग आती है तो आप अच्छा मैकेनिक हो तो आप अच्छा शोल्डरिंग आयरन यूज़ करें। ऐसे लोकल मैकेनिक से रिपेयरिंग करवाओगे तो आपके ही एम्पलीफायर का नुकसान होगा। तो आप देख सकते हैं इस एम्पलीफायर को। तो ये वाली जो दिक्कत होती है वो हमारे इस ड्राइवर बोर्ड की वजह से दिक्कत आती है। तो ड्राइवर बोर्ड में कई बार शॉर्टिंग होती है, कई बार प्रीसेट खराब हो जाता है। तो हमारी प्रॉपर रेजिस्टेंस की किसी की वैल्यू शिफ्ट हो जाती है, उसकी वजह से भी ये आवाज़ फटने की दिक्कत आती है। तो पहले करते हैं इस एम्पलीफायर को रिपेयर। आवाज़ फटने का क्या कारण है वो चेक करते हैं, फिर आपको बताते हैं। तो और एक बात और है, अभी इसके जो वॉल्यूम टून भी हमको ख़राब नज़र आ रहे हैं उनको भी हम चेंज करते हैं। तो इनको भी हमको चेंज करना पड़ेगा क्योंकि वॉल्यूम टून की खराबी की वजह से भी ये दिक्कत आती है। तो खोलते हैं इस एम्पलीफायर को, पहले रिपेयर करते हैं फिर आपको बताते हैं। तो दोस्तों अभी हमने जब इसको अच्छे से डायग्नोस कर रहे हैं तो यहाँ से एक वायर भी जलाई हुई है। तो एक रेजिस्टेंस भी इसकी कुछ हीट हुई हुई है आउटपुट की। तो अभी आपको एक बार क्या करता हूँ, मैं ये वाले एम्पलीफायर को ऑन करके एक बार आपको ड्राई वोल्ट चेक करवाता हूँ इसकी कितनी आ रही है, जो आवाज़ फटी होने का कारण आ रहा है। तो आप देख सकते हैं अभी अगर हम इस साइड के चेक करें, जो इसका राइट हैंड साइड का है, तो उसकी अगर हम ड्राई वोल्ट चेक करते हैं तो हमको 0.613 आ रही है, जो बहुत ज़्यादा है। इतनी ड्राई वोल्ट नहीं चाहिए, 0.4 के आसपास चाहिए। तो ऐसे ही दूसरी तरफ की अगर हम चेक करते हैं तो आप देखना 46 वोल्ट आ रही है प्योर डीसी। और अगर हम आउटपुट में भी चेक करें तब भी हमें 46 वोल्टेज ही मिल रही है। तो इसका मतलब ये अभी इन वाली साइड में से कोई एक ट्रांजिस्टर हमारा लीकेज है जहाँ शॉर्ट है, और इस साइड में हमको ओके मिल रही है ड्राई वोल्ट, पर बहुत ज़्यादा मिल रही है। और इसके ड्राइवर बोर्ड में भी रिपेयरिंग की ज़रूरत है। और इसके साथ में जो हम वॉल्यूम टून भी चेंज करेंगे। तो ऐसे करते हैं इस एम्पलीफायर को पूरा प्रॉपर रिपेयर, फिर आपको बताते हैं क्या क्या हमको लीकेज मिला, क्या हमको शॉर्ट मिला। तो एक बार अच्छे से खोल के फिर आपको दिखाते हैं। तो अभी हमने क्या किया, अभी इस वाले एम्पलीफायर को प्रॉपर तरीके से रिपेयरिंग कर लिया है। तो अभी आप देख सकते हैं अभी ये वाला जो ड्राइवर बोर्ड है इसमें भी हमको शॉर्टिंग मिली है। इसमें जो ये ऊपर वाला ट्रांजिस्टर लगा हुआ था 3773 का, तो 3055 वाला ये जो ट्रांजिस्टर लगा था ये वाला फुल शॉर्ट मिला हमको। तो एक जो वहाँ पे जो प्री सेट लगा होता है 500 ओम का, वहाँ पे इन्होंने क्या किया था कि जो पहले जिसने रिपेयर किया वहाँ पे 100 ओम का प्री सेट लगाया गया था। तो अभी क्या करते हैं, ड्राइवर बोर्ड को भी हमने ऐसे ही रखा हुआ है। तो इधर वाले जो इस वाले ट्रांजिस्टर को छोड़ के, ऊपर वाले ट्रांजिस्टर को छोड़ के, ये सभी के सभी ट्रांजिस्टर छः के छः में से 5 ट्रांजिस्टर हमने नए डाल दिए हैं। सिर्फ ये ऊपर नीचे वाला हमने, हाँ, ये वाला नहीं डाला।
बाकी सभी के सभी नए डाल दिए इस वाली साइड में। तो जो हमारी वायर जो खराब हुई थी उसके ऊपर हमने क्या किया, स्लीव वगैरह अच्छे से डाल के अच्छे से प्रॉपर तरीके से शोल्डरिंग कर दी उसको। तो अभी आप देख सकते हैं अभी जो हमारे रेक्टिफायर के ऊपर हमारी वायर खराब हुई थी उसको भी हमने अच्छे तरीके से स्लीव डाल के शोल्डरिंग कर दिया दोबारा। तो जितनी भी वायर थी हमारे हमने सही तरीके से शोल्डरिंग कर दी है। तो अभी क्या करते हैं, अभी हमने इसके ऊपर स्पीकर, ये हमने स्पीकर का लोड कनेक्ट कर दिया। आप देख सकते हैं ये वाली तार जो रेड और ब्लैक एटम के ऊपर है। तो अभी हमने सिग्नल भी इसको दे दिया है ऑक्स माइक पिन के थ्रू। तो अभी क्या करते हैं, अभी इस वाले एम्पलीफायर को करते हैं हम। तो ये अभी आप देख सकते हैं सीरीज का बल्ब भी हमारा बहुत कम ग्लो कर रहा है। तो हमारा एम्पलीफायर भी प्रॉपर तरीके से ऑन हो चुका है। तो छोड़ते हैं इसकी वॉल्यूम मास्टर। तो आप देख सकते हैं भी ये वाला एम्पलीफायर जो हमारा है सक्सेसफुली रिपेयर हो चुका है। तो वैसे आप भी अगर मैकेनिक हो तो आप भी अच्छे से अपना एम्पलीफायर रिपेयरिंग कर सकते हो। पर आपको किन बातों का ख्याल रखना भी, जो आप शोल्डरिंग आयरन यूज़ कर रहे हो उसको आप बढ़िया क्वालिटी का शोल्डरिंग आयरन यूज़ करो। ऐसे गंदा काम नहीं करना भी बाद में कोई कस्टमर किसी और दूसरे मैकेनिक से अगर एम्पलीफायर खुलाता है तो वो आपको बोले भी आपने बहुत गंदा काम किया। ऐसा काम बिल्कुल नहीं करना। काम करो अच्छे से करो, सफाई से करो, बढ़िया तरीके से करो। जब भी ट्रांजिस्टर लगाते हो साथ में हीट सिंक कंपाउंड जरूर यूज़ करो। तो ऐसे गंदा काम बिल्कुल नहीं करना जैसे ये वाला किया था, वायर पूरी की पूरी ख़राब कर दी थी आयरन से। तो ऐसे काम बिल्कुल नहीं करना। बाकी आपको जो हमारी वीडियो कैसी लगी स्टेप बाय स्टेप चेकिंग करने की और कैसे हमने फॉल्ट ढूंढा, तो आप हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। आप हमारी वीडियो के ऊपर कमेंट भी कर सकते हैं और हमारी वीडियो को ज़्यादा से हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। थैंक यू।